أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم. سورة بقرة کا الحمد للہ ہمارے آج ساتواں چھٹا درس ہے، ترتیب کے اعتبار سے نواں، ترتیب کے اعتبار سے آٹھواں، اور سورہ بقرہ کا یہ ہمارا آج چھٹا درس ہے. ان اللہ لا یستحی ان یضرب. سورہ بقرہ کا دوسرا مضمون تھا، اور دوسرا مضمون توحید کا، تیسرا مضمون قرآن کی اور رسالت کی حقانیت کا تھا، جس کو ہم پچھلے درس میں، کل کے درس میں آغاز کر چکے تھے. اس قرآن کی حقانیت کے اندر دوسری مثال، جو دوسری بات تھی، وہ معاندین کا شبہ تھا. معاندین مطلب جو لوگ بلا وجہ ہی قرآن مجید کے مخالف ہیں، ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے. جو لوگ قرآن مجید کے مخالف ہیں، ان لوگوں کی طرف سے قرآن مجید پر ایک شبہ تھا. اور شبہ یہ تھا کہ قرآن مجید جو ہے، اگر اللہ کی کتاب ہوتی تو چھوٹی چھوٹی مثالیں نہ پیش کی جاتی، بلکہ بڑی بڑی باتیں ہوتی. تو اللہ رب العزت نے یہاں جواب دیا، ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقہا. یہاں تک ہم بات کر چکے تھے، اس آیت کے بارے میں ہم بات کر چکے تھے، وما یضل بہ الا الفاسقین. یہاں تک ہماری بات چلی تھی. میں تھوڑا سا ریکیپ اس لیے دیا تاکہ پچھلا تھوڑا سا یاد آ جائے. آگے فاسقین کے بارے میں اللہ رب العزت تفصیل بیان فرما رہے ہیں. فاسقین کی تفصیل میں تین باتیں ہیں. فاسق جو ہوتا ہے وہ کون ہوتا ہے؟ فاسق اس کو کہتے ہیں کہ جو شخص جان بوجھ کر گناہ کرے اس کو فاسق کہتے ہیں، اور جو شخص جان بوجھ کے علل اعلان گناہ کرے اس کو فاجر کہتے ہیں. یہاں پر فاسق سے مراد کافر ہیں، فاسق سے مراد حرف، فاسق یہاں پر مراد نہیں، یہ یاد رکھیے. بلکہ فاسق سے مراد یہاں پر وہ لوگ جن کے عقائد کفریہ ہیں، جو کفر کی طرف راغب ہیں. تو اللہ رب العزت ان کی تین باتیں بتا رہے ہیں. نمبر ایک، ان کے اندر فقدان قوت ایمانیہ، یعنی قوت ایمانیہ ان میں نہیں ہوتی، اگر ہوتی ہے تو بہت زیادہ کم ہوتی ہے. دوسرے ہے، ان کے اندر فقدان ہوتا ہے قوت نظریہ کا، وہ کوئی نظریاتی قسم کے لوگ نہیں ہوتے، بلکہ جہاں ان کا پیٹ بھرتا ہے بس اس کی طرف ہو جاتے ہیں، جہاں سے ان کی تعریف ہوتی ہے بس اس کی طرف سے ہو جاتے ہیں، جہاں ان کو لوگ خوش کرتے ہیں وہ ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں. قوت نظریہ نہیں ہوتی، کسی نظریے کے تحت وہ لوگ آگے نہیں بڑھتے زندگی کے اندر. یہ فساق کی ایک علامت ہے. پھر اس کے بعد فقدان ہے قوت عقلیہ کا، وہ اپنی قوت عقلیہ، جب نظریہ نہیں ہوتا تو وہ قوت عقلیہ کو بھی استعمال نہیں کر پاتے. یہی اللہ رب العزت نے یہاں تین باتیں بیان فرمائی. تو فاسق کی تفسیر میں اللہ رب العزت نے تین چیزوں کا ذکر فرمایا. تو یاد رکھے، قرآن مجید ایک نظریاتی کتاب ہے، وہ ہمارے نظریات بناتی ہے، وہ ہمیں سمجھاتی ہے کہ کس طریقے سے کس کو لے کر چلنا ہے. تو الذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقه، یہ ایک مضمون، ويقطعون ما امر الله به ان يصل، یہ دوسرا مضمون، وتیسرا مضمون، ويفسدون في الارض، یہ تیسرا مضمون، اور پھر اولئک هم الخاسرون، یہ ان کا انجام اللہ رب العزت نے بیان فرمایا. تو الذین ینقضون عهد الله، یعنی ان کی قوت ایمانی ٹوٹی ہوئی ہے. الذین ینقضون عهد الله، کہ وہ لوگ ایسے ہیں جو کہ توڑتے ہیں اللہ تعالیٰ کے وعدے کو، من بعد میثاقہ، بعد اس کے کہ ان کا وعدہ جو ہے پکا ہو چکا تھا. اپنے وعدے کے پختہ ہونے کے بعد بھی وہ اللہ رب العزت کے کیے ہوئے وعدے کو یہ توڑ دیتے ہیں. اللہ جی نے ینقضون، نقض، نقض کا مطلب ہے توڑ دینا، عہد اللہ، اللہ تعالیٰ کے عہد کو. عہد اور میثاق کے بارے میں کل ذکر کر چکا ہوں، امید ہے آپ کو یاد ہوگا. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ، اور اگر یاد نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، پرانے درس کو نکال کے سن لیجئے، انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا. اور جن حضرات نے پرانا درس نہیں سنا، کوئی بات نہیں، وہ پرانا درس لے لیں اور پرانا درس جو ہے وہ سن لیں، انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا. خیر، مجھے اتنا سمجھانے کا ملکہ نہیں ہے،
इतना अच्छे से समझाना नहीं आता, लेकिन फिर भी जिन लोगों को समझ में ना आए, दर्स सुनने के बाद भी समझ में ना आए, तो मुझसे पूछ सकते हैं अहद क्या होता है और मीसाक क्या होता है। यहाँ पर माना यह है कि जिन लोगों ने अपने वादे को तोड़ दिया, मतलब इसका यह कुव्वत ईमानिया का फुकदान है उनके अंदर। अब कोई शख्स कहे कि मैंने तो वादा किया ही नहीं था, तो यहां से वादे से मुराद वो वादा है कि जो हम लोगों ने वादा अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास किया था आलम बरज़ख के अंदर, नहीं आलम अरवाह के अंदर। आलम बरज़ख तो मरने के बाद आता है। इंसान की जिंदगी सिर्फ एक ये जिंदगी नहीं होती, बल्कि इंसान की जिंदगी कई कई हिस्सों में तकसीम होती है। इंसान की पहली जिंदगी वो है जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें बनाया था आसमानों के अंदर, ये उसकी जिंदगी नंबर एक है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें दुनिया के अंदर भेजा, ये हमारी दूसरी जिंदगी है। और उसके बाद तीसरी जिंदगी होगी हमारी बरज़ख की जिंदगी, या इसको हम आलम आखिरत भी कह सकते हैं, या अगर हम इसके एक चौथी किस्म करें कि जजा और सजा के बाद एक चौथी जिंदगी आएगी। तो ये इंसान की जिंदगी के चार मुख्तलिफ स्टेजेस हैं जो बड़े बड़े हैं। तो हमने जिंदगी के पहले स्टेज के अंदर, जिंदगी के पहले स्टेज के अंदर हमने अल्लाह ताला से एक वादा किया था। तो अब कोई शख्स भी वो अल्लाह के उस वादे को तोड़ता है कि हम आप पर ईमान लेके आएंगे, हम आपकी किताबों पर ईमान लेके आएंगे, कोई भी उस वादे को तोड़ता है, कोई भी उसके खिलाफ वर्जी करता है, तो वो नक्ज अहद करने वाला शुमार किया जाएगा। लिहाजा कुव्वत ईमानिया का फुकदान है, इस वजह से वो अल्लाह से किए हुए वादे को तोड़ते हैं, नंबर एक। नंबर दो, वयक्तऊना मा अमर अल्लाह बिही अन युसल, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन चीजों को जोड़ के रखने का हुक्म दिया, यानी अल्लाह के अहकामात मानो, शरीयत की ताबेदारी करो, अपने रिश्तेदारों के साथ जोड़ के रखो, अपने रिश्तेदारों के साथ नेक सुलूक करो, आम इंसानों की भलाई चाहो, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन सब कामों को करने का हुक्म दिया है। वयक्तऊन मा अमर अल्लाह, वयक्तऊन और तोड़ते हैं, यक्तऊन कता करना। लेकिन ऊपर है नक्ज, नक्ज ये नक्ज अहद के साथ खास होता है, यानी वादा तोड़ना और होता है, दिल तोड़ना और होता है, रिश्ते तोड़ना और होता है, प्लेट तोड़ना और होता है, कानून तोड़ना और होता है, ठीक है। तो यहाँ पर वयक्तऊना मा अमर अल्लाह कता का लफ्ज और माना में होता है, नक्ज का लफ्ज और माना में होता है। लिहाजा कुरान मजीद की बलागत है कि कुरान तोड़ने के लफ्जों को भी उसके उसके माने के मुवाफिक इस्तेमाल फरमाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत तोड़ने के लफ्ज को भी उसके माने के मुवाफिक इस्तेमाल फरमाते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ तोड़ने के लफ्ज को उसके माने के मुवाफिक इस्तेमाल फरमाया, वयक्तऊना मा अमर अल्लाह, जो अल्लाह ने उनको हुक्म दिया है उस हुक्म को, उस मामले को वो तोड़ते हैं। और ये तीसरी चीज फुकदान कुव्वत अक्लिया, जो लोग जमीन में फसाद करते हैं आमतौर पर वो बेवकूफ लोग होते हैं। जो समझदार लोग होते हैं वो हमेशा हमेशा अमन व अमान चाहते हैं। तो वजूब सिदून फिल अर्ज, इनकी कुव्वत अक्लिया का भी फुकदान है, वो जमीन में फसाद करते हैं, यानी अल्लाह ताला की नाफरमानी करना वो दरअसल जमीन में फसाद करना है। देखिये मैंने इसकी तफसील किसी भी जगह बयान नहीं की है, ना कहीं दरस कुरान में की है और ना किसी और मौके पर की है। मुझे इसमें इसके हवाले से किसी मौके पे बात करनी है। अलामा इब्ने क़य्यिम जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह की इस मौजू पर पूरी किताब है कि फसाद फिल अर्थ ये फिस्क के साथ कैसे जुड़ा हुआ है। ये थोड़ा
हमारा थोड़ा सा इंटरनेट मुतासर हो गया था, मैं यहाँ तक पहुँच गया था, उलाएकहुमुलखासिरून तक पहुँच गया था कि यही लोग खसारे वाले हैं। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत यहाँ पे बात फरमा रहे हैं, कई फतक फुरून बिल्ला, किस तरीके से तुम कुफर करते हो अल्लाह ताला से, वकुन तुम अमवातन, और ये हाल है कि तुम मरने वाले भी हो, वकुन तुम अमवातन फअहयाकुम, कि तुम वकुन तुम अमवातन के तुम मुर्दा थे, तुम जिंदा न थे, फअहयाकुम फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुमको जिंदगी दी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुमको जिंदगी दी, और फिर उसके बाद सुम्मा युमीतुकुम वो तुमको मौत देगा, सुम्मा युहयीकुम फिर वो तुमको जिंदा करेगा, सुम्मा इलैहि तुरजाउन और फिर तुम सबको उसी की तरफ लौट कर जाना है, उसी की तरफ लौट कर जाना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फुसाक का जिक्र करने के बाद ऐसी बात फरमा रहे हैं कि जिससे इंसान का दिल कट जाए। अल्लाह फरमा रहे हैं कई फतक फुरून बिल्ला कैफा, अरे किस तरह तुमको ये गवारा करता है कि तुम अल्लाह ताला का इनकार करो, और तुम्हारी अपनी हालत क्या थी। मैंने कहा था कहीं कहीं वाओ इस हाल में इस माने में होता है कि तुम्हारा हाल ये है, तो यहाँ पर माना है तुम्हारा हाल तो ये था कि तुम मुर्दा थे, वाहयाकुम हमने तुमको जिंदगी दी, सुभान अल्लाह हमने ही जिंदगी दी और हमारे से बेवफाई कर रहे हो, ओहो फिर तुम ऐसे नहीं हो कि तुम्हें जिंदगी दे दी तो अब तुम गायब हो जाओगे, सुम्मा युमीतुकुम तुमको हमने ही मौत देनी, सुम्मा युहयीकुम फिर तुम्हें मारा जाएगा, सुम्मा युहयीकुम फिर तुमको जिंदा किया जाएगा, सुम्मा इलैहि तुरजाउन फिर तुमको उसी की तरफ लौटाया जाएगा। और वो कौन है, अल्लाह अपनी पहचान कभी नहीं छुपाते, अल्लाह जहाँ जहाँ मौका होता है अल्लाह अपनी शनाख्त करते हैं। हुवल्लज़ी खलक़लकुम मा फिल अर्द जमीअ, हुवल्लज़ी खलक़लकुम वो वही ज़ात है जिसने कितना बड़ा काम किया, खलक़लकुम खलक़लकुम पैदा किया तुम्हारे लिए, नहीं बताता खलका का लफ्ज़ कहीं भी आए ना उसका माना है अदम से वजूद में लाना, खलक़लकुम मा जो कुछ भी है, जो कुछ भी है, फिल अर्द जमीन के अंदर, जमीअन सब का सब माँ के अंदर आ गया था सारी बात, जो कुछ भी है, लेकिन जमीअन के जरिए से कभी कभी अल्लाह ताकीद लाते हैं, यानी जब कोई शख्स चीख चीख कर बोल रहा हो कि भाई बात सुनो मेरी, मेरी बात सुनो, तो इसका मतलब है वो ताकीदी कलाम कर रहा है, उसके कलाम को कलाम ताकीदी कहते हैं। तो आप देखें वल्लज़ी खलक़लकुम मा के अंदर सारी बात है, लेकिन जमीअन का तो उसका मतलब है कि अल्लाह इंसान को समझा रहे हैं, इंसान को बार बार समझा रहे हैं कि वो वही अल्लाह है, वो वही ज़ात है, खलक़लकुम जिसने पैदा किया है तुम्हारे लिए, मा जो कुछ भी है, फिल अर्द ज़मीन के अंदर, जमीअन सब का सब, सुमस्तवा फिर करार पकड़ा, इलस समा आसमान की तरफ, फसवा फिर उन सब को बराबर किया, वहुवा बिकुल्ली शैइन अलीम और वह हर हर चीज का इलम रखता है, उसके पास हर हर, डूब जाएं इन आयात के अंदर, गौर करें, फिक्र करें, तवज्जो करें, इन आयात को समझने की फिक्र करें। हमारे पास आगे मजमून है लेकिन मैं चाहता हूँ मैं इसको थोड़ा सा समझाऊँ, थोड़ा सा इस बात को वाजे करूँ। ये कुरान मजीद का मजमून नंबर 3 हमारा मुकम्मल हुआ है, इसको ज़रा समझें। मैं ज़मीन और आसमान के अंदर सबसे पहले अल्लाह ताला ने ज़मीन बनाई है और उसके बाद आसमान बनाया, ठीक है जी, ज़मीन आसमान में अल्लाह ने सबसे पहले ज़मीन बनाई है और उसके बाद आसमान बनाया। अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे पहले कहाँ थे, कैसे थे, किस तरह रहते थे, कहाँ सकूनत थी, कहाँ करार था, इस सवाल का ना हमें इल्म होना ज़रूरी है और ना हमारे ईमान का हिस्सा है। अल्लाह की ज़ात अजल से है और अबद तक रहेगी, अजल से है अबद तक रहेगी का मतलब ये कि अल्लाह तो सिफर से भी पहले है, अल्लाह सिफर से भी पहले, यानी अल्लाह कब से हैं हम नहीं जानते, अल्लाह हमेशा से है, हमेशा रहेंगे। अजल का मतलब यह है हमेशा, हमेशा का लफ्ज़ अजल को बताने के लिए ना काफ़ी है, अजल का लफ्ज़ खुद नहीं बता सकता कि
यानी अल्लाह, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब इंसान को बनाना चाहा उसका जिक्र ये इन आयात के अंदर है। इंशाल्लाह हम इसको पीर के दिन पढ़ेंगे। इन आयात में उसका जिक्र है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को बनाया है, लेकिन उसकी इब्तिदा कैसे की? हुवल्लज़ी खलक़लकुम मा फिल अर्ज़ि जमीअ, पहले जमीन को बनाया, सुम्मस्तवा इला समा, और फिर आसमान की तरफ करार पकड़ा, फसव्वाहुन्ना, फिर उन सब आसमानों को बराबर किया। इस्तिवा किया अल्लाह ताला ने, कैसे किया जी? इस्तिवा क्या होता है? इस्तिवा का मतलब हमें तर्जुमा हमें पता है, इस्तिवा का तर्जुमा हमें पता है करार, ठीक है जी। करार का क्या मतलब होता है? करार का मतलब ये होता है कि आप घर में पहुंच गए तो ये करार पकड़ लिया, आप दुकान में पहुंच गए, दफ्तर में पहुंच गए तो करार पकड़ लिया। लेकिन आप मुझे बताएं, आप घर में पहुंचे हैं तो ये कुछ और होता है, आप सबक के आखिर में पहुंचे हैं तो ये कुछ और होता है, है जी। आप घर में पहुंचे हैं तो ये पहुंचना कुछ और है, और आप दुकान में पहुंचे हैं तो ये पहुंचना कुछ और है। आप ने सामान खरीदा, ठीक है, सामान खरीदना भी करार पकड़ना होता है, ये करार पकड़ना कुछ और होता है। आप लेटे हैं और लेट कर सोए हैं, ये सोकर करार पकड़ना भी कुछ और होता है। तो समझ लें, घर दाखिल हुए, करार पकड़ा, इसको इस्तिवा कहते हैं। आप लेट गए, नींद आ गई और सो गए, करार पकड़ा। आपने काम मुकम्मल किया, आपने सबक, बच्चे ने सबक मुकम्मल कर लिया, आपने करार पकड़ा, ये भी एक इस्तिवा है। तो हर चीज का इस्तिवा उसकी शान के मुताबिक होता है, ठीक है, हर एक का करार पकड़ना उसकी शान के मुताबिक होता है। सुम्मस्तवा इला समा, सुम्मस्तवा अलल अर्श, कुरान मजीद में मुख्तलिफ है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो करार पकड़ा है वो कैसे? अल्लाह की शान के मुताबिक है। लिहाजा इसका तर्जुमा तो हम करेंगे करार पकड़ा है, लेकिन इसका माना क्या है हमें नहीं पता। ये अल्लाह का इस्तिवा उसकी शान के मुताबिक है। बतौर मिसाल को ये कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अर्श के ऊपर बैठ गए, तो अल्लाह अर्श से बड़े हैं या अल्लाह अर्श से छोटे हैं? अल्लाह तो अर्श से बड़े, फिर अल्लाह ने अर्श को ढांपा हुआ है। अल्लाह मुहित कुल्ली शय, अल्लाह ने, अल्लाह अहाद बिकुल्ली शय, अल्लाह ने हर चीज को घेरा हुआ है। तो अल्लाह ताला ने अर्श को तो घेरा भी हुआ है, फिर अर्श पे करार बैठे हुए कैसे? तो बैठने का तर्जुमा हम नहीं कर सकते, लेटने का तर्जुमा हम नहीं कर सकते, अल्लाह की मंजिल अर्श है, हम ये नहीं कर सकते। लिहाजा ज़हन में रखिए, करार पकड़ने का तर्जुमा तो करेंगे लेकिन इसका माना क्या है हमें नहीं पता। यौमा युक्शफ अन साकिन वयुदअउना इला सुजूदि फला यस्ततीउन, अल्लाह उस दिन आसमान के, अल्लाह क़यामत के रोज अपनी पिंडली से कपड़ा हटाएंगे। भी अल्लाह ताला की पिंडली कैसी है जी? मेरी पिंडली जैसी है, आपकी पिंडली जैसी है, ऊंट की पिंडली जैसी है, हाथी की पिंडली जैसी है। अरे कोई नहीं समझ सकता कि अल्लाह की पिंडली कैसी है। बस हमें तर्जुमा पता है कि साक का मतलब है पिंडली, साक का मतलब है पिंडली, यानी पांव के ऊपर का जो हिस्सा होता है बैक साइड पे, उसको पिंडली कहते हैं। घुटने से नीचे जो बैक साइड पे हिस्सा होता है उसकी पिंडली कहते हैं, पता नहीं आप हजरात क्या कहते हैं। तो ये जो पिंडली है अल्लाह रब्बुल इज्जत की, वो कैसी है हमें नहीं पता जी, हम नहीं जानते। बल्बत्ता हम ये कहते हैं अल्लाह अपनी पिंडली से कपड़ा हटाएंगे, लेकिन लेकिन होगा क्या हमें नहीं पता। ऐसे ही यौम युक्शफ अन साक सुम्मस्तवा इला समा, अल्लाह ने आसमान की तरफ करार पकड़ा। क्या मतलब करार पकड़ने का हमें नहीं पता, बस ये अल्लाह ताला ही जानते हैं। तो एक मजमून, अल्लाह ने पहले जमीन बनाई उसके बाद आसमान बनाए, एक ये मजमून। कोई आपको सूरह नाज़ियात से कहे कि वल अर्ज़ बादा ज़ालिका दहाहा, अल्लाह ने जमीन को बाद में फैलाया, अंतुम अशद्दु खल्क़न अमिस समाउ बनाहा, रफ़अ समतहा फसवाहा, वअग़श लैलहा वअख़रज़ दुहाहा, वल अर्ज़ बादा ज़ालिका दहाहा, अंतुम अशद्दु खल्क़न, तुम्हें बनाना ज्यादा मुश्किल है या आसमान को बनाना ज्यादा मुश्किल है? बनाहा, हमने बनाया, रफ़अ समतहा, हमने उसको ऊंचा उठाया, फसवाहा, फिर सीधा किया, और फिर उसके वल अव्वल बादा ज़ालिका दहाहा, उसके बाद हमने जमीन को फैलाया,
तो यहाँ तो जमीन बाद में है सूरह नाजियात के अंदर, और यहाँ यहाँ पहले सब कुछ जमीन में बनाया तुम्हारे लिए, पौधे फल फूल सब कुछ बनाए जमीन के अंदर, और अब कह रहे हैं जनाब सूरह नाजियात में कह रहे हैं आसमान को पहले बनाया। तो समझ गए बात, वहां पर जमीन को बाद में फैलाया था, बनाया पहले जमीन को ही है। वहां दहा दहल अर्ज बिमशीयति, जमीन को अल्लाह ने अपने अपनी मर्जी से फैलाया है। तो दहा का मतलब है जमीन को फैलाना, अलबत्ता पहले जमीन को बनाया, जमीन के अंदर सारे खजाने भरे, जमीन के अंदर सब चीजें रखी, और उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आसमान को बनाया। तो सुम मस्तवा इल समा, फिर अल्लाह ने आसमान को बनाया, फसवाहुना, उन सबको बराबर किया। कैसे बराबर किया ये इंशाल्लाह हम कहीं ना कहीं पढ़ लेंगे। वह बिकुल शैन अलीम, और वह हर चीज का इलम रखने वाला है। अल्लाह ताला मुझे आपको, अल्लाह हम सबको कुरान फहम की, कुरान समझने की तौफीक अदा फरमाए। इन आयात को बार बार पढ़ें, अपने दिल में उतारने की फिक्र करें, अपने दिल के अंदर से समझने की कोशिश करें इन आयात में अल्लाह रब्बुल इज्जत हमको समझाना क्या चाहते हैं, हमसे कहना क्या चाहते हैं, हमसे इरशाद क्या फरमाना चाहते हैं। आज अल्लाह ये इन आयात से मुझे किस तरह मुखातिब फरमा रहे हैं, इसको समझे। अल्लाह समझने के अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वो सल्लल्लाहु तआला अला खैरिल खल्क़िही मुहम्मदिन।